नमस्का बनाम प्रिकास है आप टोड़े भी हार नियूज देख रहे हैं आज पीम नरेंद्र मोदी का जनमदीन है इस मौके पर देश सी नहीं बलकी विदेशों से भी पीम मोदी को जनमदीन की बाधाईयां मिल रही है देश भर के चाहे आम हो या फिर खास अपने पीम को ज करता है मिल रहे हैं पीम नरेंद्र मोदी का एक खतरमां जनमदीन है इस मौके को अलग ही अंदाज में सेलिवरेट किया है नितीस कैबिनेट के मंत्री वह विकास्सिल इंसान पार्टी के सुप्रीमों मुके सहनी ने आज प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के खतरमें दिन पर उन्होंने एकस्तर हजार मतस्स से अंगूलिकाएं को प्रवावित किया है पत्ना के घंगा नदी में और उन्होंने कहा है कि इससे मचवारों का काफ़ी विकास होगा बहुत जल्द विभाग 40- hustle अलाक मतस्स े अंगूलिकाएं घंगा नदी में प्रवाहित करेगी जिससे मचवारों को फायदा होगा हमारी कोशिस है नदी में मचलियों की संख्या बढ़े इसके लगातार काम चल रहा है मतस अंगुलिकाएं प्रवाहित करने के बाद मंत्री ने कहा कि मैं मेथलांचल का हूँ हमारे यहां मचली को सुब माना जाता है यही कारण है कि जब मै प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी से मिला तो उन्हें चांदी की मचली भेटकी आज उनका जनमदीन है इस उपलक्ष पर हम लोगों ने गंगा नदी में मचली के बच्चों को छोड़ा है मेरी ओर से प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी को जनमदीन की शुब कामनाये हैं इससे वे इसी तरह राश्ट को आगे बढ़ाते रहें आज पीम नरेंद्र मोदी का 71 जन्म दिन है और पटना के गंगा नदी में 71,000 मचलियों के बच्चे छोड़े गए हैं मुके सहनी के ओर से खुद मुके सहनी भी नाओ पर सवार थे गंगा नदी में रहू मचली के बच्चे को छोड़ रहे थे इसके बाद क्या कुछ का है उन्होंने जराप उस सुनी है लेकिन टाइम नहीं मिल पाएगा मुझे लगता है यहीं पर गंगा जी में कर दिया गया है बाकी बात तो वही है साथी के हैं तो समाज के लोगों करें सूच रहे हैं यह सारे चीज़े तो सरकार का तो पीए मोदी के खतर में जर्मदीन को अलग ही अंदाज में सेलिबरेट किया है नितीस के बरेट में मंत्री और विकासिल इंसान पार्टी के सुप्रीम मुके सहनी ने पटना के गंगा नदी में 71,000 मचलियों के बच्चे छोड़े हैं मुके सहनी ने मचलियों के परवाहित करने के बाद उन्होंने कहा है कि वो मिथलांचल के इलाके से आते हैं और मचली मिथलांचल में शुप माना जाता है इससे पूरो भी जब मुके सहनी पीम नरेंदर मो पोदिस से मुलाकात करने पहुँचे थे तो उन्होंने चांदी की मचली वेट की थी आप टेड़े विहार ने उन्हों के साथ बने रहें धन्यवाद